एक मैसिव अर्थक्वेक ने रशिया को हिला दिया। मैग्नीट्यूड 8.8। कमचटका काफी जोर से शेक हुआ। जापान ने सुनामी सायरन्स चालू कर दिए एंड द इंटायर पैसिफिक वेंट इनटू पैनिक मोड। 30th जुलाई 2025 सुबह 8:23 पे रशिया's Kamchatka Peninsula got hit by one of the strongest earthquakes in the last 70 years. क्वेक का मैग्नीट्यूड था 8.8, डेप्थ थी सिर्फ 19 किलोमीटर्स। दैट्स डेंजरसली शैलो, जिसका मतलब है इंटेंस शेकिंग और सुनामी का हाई रिस्क। सुनामी वार्निंग्स जारी हुई है फॉर जापान, हवाई, अलास्का, कैलिफोर्निया, ओरेगन, वॉशिंगटन और ब्रिटिश कोलंबिया तक। सारी कोस्टल सिटीज अलर्ट पे हैं। कमचटका के शोर्स पे 4 मीटर तक के सुनामी वेव्स आए हैं। जापान इवैक्यूएटेड थाउजेंड्स। लकीली उनके कोस्टल एरियाज तक सिर्फ 1/2 मीटर सर्जी आई है। कुछ बिल्डिंग्स क्रैक हो गए, इंजरीज भी हुई, बट नो डेथ्स, क्योंकि इवैक्यूएशन टाइम पे हो गया। अलर्ट सिस्टम ने काम किया एंड दिस वाज नॉट रैंडम। Kamchatka sits on the ring of fire where the Pacific plate dives under Russia. It's one of the most volatile zones on Earth. एक और आफ्टर शॉक मैग्नीट्यूड 6.9 अर्थक्वेक के बाद आया। साइंटिस्ट कह रहे हैं डेकेड्स का प्रेशर रिलीज हुआ है, बट आफ्टर शॉक्स अभी भी पॉसिबल है। जापान ने तुरंत एक्शन लिया। हवाई इवैक्यूएटेड बीचेस, यूएस वेस्ट कोस्ट भी अलर्ट पे था। पॉलिटिक्स साइड में थी, सिर्फ साइंस और सर्वाइवल मैटर कर रहे थे। The ocean looks calm again, but deep beneath it, tectonic plates are still shifting. And this was just a reminder of what nature can do.